मैम उधर आ जाइए, मैम उधर हाँ बस ऊपर रुक जाओ, अब ऊपर इधर इधर बस मैम बेबी बस ऊपर मत जाओ भाई। अरे वाह, ऊपर चढ़ेगा तो बराबर है मैम। गाड़ी का अभी क्या कर रही है? और मैं अभी बस अपने डॉग को लेकर जा रही थी उसका एनुअल वैक्सीनेशन और चेकअप के लिए। तो आप सब कैसे हैं? ठीक है मैम। क्या बात अच्छा हुआ आप लोग बिग बॉस के क्वेश्चन नहीं पूछ रहे, वरना मैं थक गई। क्या नाम है डॉग? इसका नाम है करेज, ये 1 साल का हो गया है और स्ट्रेंजर्स के साथ काफी डरपोक सा है, उसे अच्छा नहीं लगता स्ट्रेंजर्स के साथ। लेना ऐसे ही। रुको ना अभी, रुको ना। अरे इसी में ले लो थोड़ा, इधर मैम अपकमिंग प्रोजेक्ट्स, चलो यहाँ पे आ जाइए। अपकमिंग प्रोजेक्ट्स कुछ? मेरे अपकमिंग आप लोगों को कोटी कोटी सुनना है? हाँ तो क्या आपका भी सॉन्ग आ रहा है? प्लीज आप अच्छा थोड़ा नीचे आ जाइए। आ जाओ नीचे, आ जाओ बस यहाँ से आ जाओ नीचे। गिर मत भाई, गिर मत, नीचे आ जाइए बस इधर। हाँ बस बस हाँ वो बस ऐसा घूम जाओ। अभी रिवील करना बाकी है मोस्टली, तो धीरे धीरे रिवील करेंगे, बट वो काफी एक्साइटेड बाहर पीछे गाड़ी जा। and I'm singing it. अच्छा आप ही गाओगे गाना? तो थोड़ा गुनगुना दीजिए। नहीं थोड़ा सा नहीं, एक झलक तो हो सब कुछ जाए। अभी रिवील करेंगे तो क्या मजा आएगा। मैम एक झलक। अच्छा बिग बॉस के घर से और भी लोगों का गाना आ रहा है, अभिषेक और दिया का हाँ भी गाना मैंने आ रहा देखा, है, मैंने देखा। तो क्या कहना चाहोगे? काफी इंटरेस्टिंग होगा और लोगों को पसंद भी आएगा, क्योंकि उनकी जोड़ी तो ऑलरेडी बिग बॉस के घर में भी है, तो मुझे लगता है काफी इंटरेस्टिंग कैसा रहेगा सॉन्ग? रोमांटिक आपको क्या लगता है? रोमांटिक ही रहेगा, वो लोग साथ में भी जाने देखते हैं, तो ऑफकोर्स एक रोमांटिक सॉन्ग होगा। ओके ओके मैम, जैसे कि राखी सावंत का और आदिल का मसला चल रहा है, उसके ऊपर क्या कहना चाहोगे? कोई आइडिया नहीं है उसके बारे में। मैम जैसे कि उसके ऊपर 200 करोड़ का डिफॉर्मेशन का केस लगा है, उसके ऊपर क्या कहना चाहोगे? मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, जिस बात की मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं है उसके बारे में क्या करूं। मैम अच्छा एल्विश का भी गाना है, तो आप क्या कहना चाहोगे मनीषा के साथ? क्या Wow, that's कैसी लगेगी जोड़ी उनकी आपको? प्यारी लगेगी, क्योंकि उन्होंने फिनाले में भी साथ में परफॉर्म किया था, एंड दे आर वेरी फनी टुगेदर, तो आई एम एक्साइटेड। सब अपनी अपनी जगह कुछ ना कुछ एक्साइटिंग करते जा रहे हैं, तो अच्छा लग रहा है देखकर। जिया के साथ बातचीत करने का अपना कहाँ तक हुआ है? जिया से मेरी बातचीत नहीं हो रही है, बट सब बिजी हो गए हैं यार, सब लोग अपने अपने काम में बिजी हो गए और सबको क्या कुछ करने को अभी आ चुका है। मैं तो दुबई जाने के लिए बस टिकट बुक करने की वेट कर रही हूँ, बट कोई ना कोई मीटिंग, कोई ना कोई वेंचर, कुछ ना कुछ आ रहा है, तो मैं सोच रही हूँ मैं कब जाऊँ अपने काम शुरू करने के लिए। तो यहाँ कुछ ना कुछ नई मीटिंग या कोई ना कोई नया प्रोजेक्ट आता जा रहा है। अगर ऐसे मुलाकात हुई तो बात करना पसंद करोगे? इंस्टॉलमेंट कॉर्डियली ऑफकोर्स, फॉर्मली सब लोग आपस में अच्छे से बिहेव करेंगे। सब इंसान है यार, हम लोग कोई एक्सट्रीम खुन्नस लेके कोई किसी के लिए नहीं बैठा है। एवरीबडी वांट्स द बेस्ट फॉर एवरीवन। आई वांट द बेस्ट फॉर एवरीवन। अच्छा मनीषा का भी गाना आ रहा है टोनी कपूर के साथ? हाँ हाँ मैंने सुना, उस बारे में क्या साथ में वो लोग बहुत प्यारे लग रहे थे। जब वो कॉन्सर्ट हुआ था बिग बॉस के वो कहाँ भी था, बहुत जज के उन लोग साथ में थे और मनीषा, तो मुझे वो भी देखना है, काफ़ी एक्साइटेड हूँ। उनका एक ट्रेंडिंग भी चला था और हैशटैग हाँ मैंने देखा, प्यारे लगते हैं यार साथ में। आप देखिए ना, साथ खड़े रहते हैं कितने प्यारे लगते हैं, तो मुझे लगता है काफ़ी इंटरेस्टिंग आ रहा है, तो एक्साइटेड। ओके थैंक यू। चलो अभी बंद करें। थैंक यू। चलो भाई बंद। नो बाइट नो वन। प्रॉपर इंटरव्यू ले लेते हो आप के नाम पे। अरे टेक्निक भाई एक काम करो ना, ओ भाई घर पे लेके जाओ, बाइक घर पे लेके जाओ चाहिए तो। हालत देख रहे हो क्या करे गाड़ी? क्या बात है? थोड़ा सेफ रहिए तो